दोस्तों आज बात करेंगे चार्जिंग जैक के बारे में। आपके मोबाइल फ़ोन में अगर चार्जिंग की प्रॉब्लम आ जाती है तो उस कंडीशन में आपको दुकानदार से क्या कहना है, आपको कैसा चार्जिंग जैक अपने मोबाइल फ़ोन में डलवाना है, ये आप इस वीडियो में जानेंगे। काफ़ी बार क्या होता है कि हम अनट्रेंड बंदों के हाथ में अपना मोबाइल फ़ोन दे देते हैं और वो मोबाइल फ़ोन का सत्यानाश करके दे देते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको एक लाइव प्रूफ दिखाऊंगा कि एक कस्टमर कैसे परेशान है। 1 महीने से 4 बार जैक चेंज करा चुका है अलग अलग दुकानों से, और भाई साहब उसके मोबाइल फ़ोन का ऐसा सत्यानाश कर रखा है कि आप वीडियो में देखना, आप खुद बोलोगे कि ये क्या कर दिया किसने। तो दोस्तों मोबाइल रिपेयरिंग वाला भाई अगर कोई देख रहा है ना, तो उसको भी मैं कुछ बात बोलना चाहूँगा कि भाई अगर चार्जिंग जैक लगाना नहीं आता ना, तो आप पहले ट्रेनिंग ले लीजिए, 5 से 10 दिन सीख लीजिए, उस पर अच्छी तरह अपना कंसंट्रेट कीजिए और अच्छी तरह लगाना सीखो, तब किसी कस्टमर के मोबाइल फ़ोन में आप चार्जिंग जैक डालें, उससे पहले ना डालें। भाई इससे देखिए प्रॉब्लम ये होती है कि अगर आप लोकल चार्जिंग जैक लगा देंगे या फिर उसके प्रिंट उखाड़ देंगे तो अगले बंदे को दिक्कत आने वाली है, कस्टमर को। काफ़ी दुकान वाले तो भाई जानबूझ के ऐसा काम कर देते हैं, मुझे सब पता है। काफ़ी बंदे तो जानबूझ के करते हैं कि 15-20 दिन में फिर से प्रॉब्लम आएगी, फिर से आएगा, फिर पैसे ले लूँगा। हर महीने वो उससे पैसे खींचने में लगा रहता है। तो दोस्तों ऐसा ना करें। एक बात का ध्यान रखना दोस्तों, कस्टमर बनाना बड़ा मुश्किल होता है और कस्टमर बिगाड़ना बहुत आसान होता है। देखिए यही कुछ ऐसी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिनकी वजह से कस्टमर का यकीन भरोसा हम पर से उठ जाता है मोबाइल रिपेयर वालों से। तो आज की वीडियो देखिए और खुद ही फैसला कीजिए कि क्या हमें ऐसा काम करना चाहिए किसी के साथ। अगर कोई कस्टमर भरोसा करके हमें अपना मोबाइल फ़ोन देता है ना, तो भाई हम उसका भरोसा बिल्कुल नहीं तोड़ना चाहिए। हम उसमें ओरिजिनल चार्जिंग जैक डालने की कोशिश करें, तो आप ओरिजिनल चार्जिंग जैक का यूज़ करें, ऐसा चार्जिंग जैक का यूज़ ना करें जो कि मैं आज आपको वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं, बताता हूँ आपको कैसे लगता है चार्जिंग जैक। दोस्तों आज एक भाई आए हैं मेरे पास चार्जिंग जैक चेंज कराने के लिए। देखिए इसका चार्जिंग जैक है ना, किसी शॉप से उन्होंने चेंज कराया है 1 हफ्ते पहले, तो अब इसमें दोबारा प्रॉब्लम आ गई है। देखिए अब मैं बताता हूँ इसमें प्रॉब्लम है क्या है, इसका चार्जिंग जैक किस तरीके से रिपेयर किया गया है मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए इतना घटिया काम करने के भी बंदे पैसे ले लेते हैं। कितने बताए उसने, पैसे कितने लिए थे? पैसे तो लिए होंगे उसने किसी से, फ्री में करा लाया, फ्री में करा लाया ठीक वो। अच्छा देखिए जैक किस तरीके से लगाया गया है ना, ये पूरे जैक के नीचे शॉर्टिंग कर रखी है। इस तरीके से जैक लगाने वाले बंदे बैठे हैं, तो आप समझ सकते हैं मार्केट में कैसे कैसे लोग हैं जिनको काम भी नहीं आता और उसके बाद ऐसा काम पकड़ लेंगे कि जैक हमसे लगवा लो, हाथ हाथ रिपेयर करवा लो, ये करवा लो, वो करवा लो, हम कर देंगे। इसके चक्कर में देखिए कोई क्या काम करते हो, सिक्योरिटी गार्ड कहाँ? तुम तो पहले भी आ चुके हो। कितने काम करा दिया आपसे मैं। अरे तो फिर कहीं और क्यों भेज दिया। चलो मैं करता हूँ इसका। देखिए इसका चार्जिंग जैक अब मैं आपको एक चेंज करना बताऊँ। देखिए साफ़ सुथरे तरीके से कैसे चेंज होता है। भाई ऐसा मत किया करो किसी गरीब के साथ। कोई अगर भरोसा करके आपको मोबाइल देता है तो आप उसका भरोसा बिल्कुल ना तोड़ें। 4 ट्रैक इसके तोड़े हुए हैं। ये जैक आज तक नहीं लगाया मैंने, आज तक। अच्छा अब इसमें देखिए इसके 4 ट्रैक पूरे उखाड़ दिए हैं यार, हद हो गई यार। इतने छोटे से फ़ोन का भी सत्यानाश करके रख देते हैं। भाई कैसे काम करेंगे लोग बाग, समझ नहीं आता यार। अब इसको मैं क्लीन कर लेता हूँ। देखिए क्लीन करके फिर ये 5 ट्रैक साफ़ करने के बाद फिर मैं करूँगा, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले इसके प्रिंट साफ़ कर लेंगे हम दोस्तों। ये जितने भी प्रिंट है ना सारे साफ़ कर लीजिए। देखो 4 ट्रैक तो यार तोड़ ही दिए हैं, काफ़ी दुख की बात है। अब देखिए ये हो गया। अब इसको देखिए अब साफ़ कितने अच्छा तरीके से हो गया इसका, है ना। सारे ट्रैक साफ़ हो गए। अब हम इसमें पेट्रोल से साफ़ करेंगे दोस्तों। थोड़ा बहुत है ना खर्चा कर लीजिए। अब इसके बाद है ना देखिए पेट्रोल ले लीजिए थोड़ा सा यार। पेट्रोल लेने के बाद है ना इसको बिल्कुल क्लीन कर लीजिए। साफ़ सुथरा काम करना चाहिए यार एकदम। देखिए कितना साफ़ हो गया ना। इस तरीके से काम करेंगे ना भाई, दोबारा प्रॉब्लम नहीं आएगी, कस्टमर भी परेशान नहीं होगा। अब इसका जो जैक होता है ना, देखिए जैक में एक गलती करते हैं बहुत सारे नए नए बंदे होते हैं ना, वो ये गलती करते हैं, जैक को रिसोल्ड नहीं करते। इसको थोड़ा सा है ना ब्लेड से ऐसे साफ़ करके, जो भाई मोबाइल रिपेयरिंग काम करते हैं ना वो सीख लीजिए, बहुत परफेक्ट काम होगा ऐसे। दोबारा कस्टमर के फ़ोन में प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अगर आप चाहते हैं कि भाई दोबारा प्रॉब्लम आ जाए और बार बार कस्टमर आता रहे, तो भाई वो 1-2 बार आएगा, उसके बाद फिर आएगा ही नहीं शॉप पर।
और आगे 10 बंदों को भी बोलेगा कि भाई उसका काम बड़ा ख़राब होता है यार, जब भी फ़ोन ठीक कराते हैं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ जाती है। अब इसको आप रिसोल्व कर लीजिए, इसको रिसोल्व भी करना, और इसका जो ये जॉइंट होता है ना, इसके जॉइंट के ऊपर भी हमें आयरन लगाना होता है। तो ये जैक है ना आपका जल्दी फटेगा नहीं, ऐसा हो जाएगा जैसे ओरिजिनल काम होगा, जैसे वहाँ से सर्विस सेंटर से लगा के आया हो, ऐसा काम हो जाएगा भाई साहब। इसमें देखिए जंपर आप कर दीजिए, पॉजिटिव पिन के लिए एक जंपर मारना है बस, उसके बाद आपकी चार्जिंग बल्ले बल्ले हो जाएगी। इस तरीके से इसका जो डायोड है ना, इसके ऊपर आप जंपर लगा दीजिए डायोड की पॉजिटिव साइड में, ठीक है। देखिए अब हम चेक करते हैं इसकी चार्जिंग होती है या नहीं। इसमें बबल पैड लगा दीजिए। अच्छा, वायर किस लिए होता है दोस्तों, मालूम है आपको? कमेंट करके बताना किसी भाई को पता हो तो। ये वायर मैं ही बता देता हूँ भाई साहब किस लिए होता है। ये वायर होता है वायरलेस एफएम चलाने के लिए, एफएम का वायर होता है, ठीक है भाई। जिस भाई को नहीं पता हो ना तो अब पता हो जाएगा। काफ़ी बार है ना क्या होता है कि कई बंदे इसको हटा के फेंक देते हैं कि ये बेकार में लगा, भाई बेकार नहीं लगा, वो एफएम के लिए लगा होता है, एफएम का वायर होता है। अब इसमें हम ये ढक्कन लगा देंगे, और नट मैं अभी लगा कर दिखा दूँगा, मगर पहले मैं आपको चार्जिंग चेक करा देता हूँ ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। देखिए दोस्तों ऑन लगी चार्जिंग, बस इतना सा काम था। इस तरीके से अगर काम करेंगे तो कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी भाई, तरीके से काम कर दिया करो किसी कस्टमर का, ठीक है दोस्तों। वीडियो कैसे लगी कमेंट करके बताना, चार्जिंग की प्रॉब्लम कैसी लगी। अभी इन भाई को मैं दे देता हूँ सेट, ये हमारे कहाँ से हो, कहाँ से हो? मैं यही हूँ मुंडेरी से। हो कहाँ से, गाँव पूछ रहा हूँ। आगरा। आगरा से हो? यहाँ कहाँ जॉब कर रहे हो? कनाट पैलेस। कनाट प्लेस में जॉब कर रहे हो, चलो अच्छी बात है। तो वहीं जाओगे इससे, साइकिल से ही, साइकिल से आना जाना कर रहे हो? भाई कमाल है यार। ये रोज का काम है भाई। ठीक है दोस्तों, अब मैं इनसे जो मेरा चार्ज बनेगा मैं ले लेता हूँ इनसे। बाकी आप देखिए कभी भी आप मोबाइल रिपेयरिंग कराएं ना तो आप उसको बोल दीजिए कि भाई ओरिजिनल जैक डाल दे, या पैसे तो भले ही फालतू ले ले, कोई दिक्कत नहीं, मगर भाई जैक ऐसा डालियो जो प्रॉब्लम ना आए 1-2 दिन में। कोई सिक्योरिटी गार्ड वाले हैं यार, 3-4 चक्कर के बता रहे किसी दुकान पे मार चुके हैं। दोस्तों ये हमारा काम हो गया, ओके रिपोर्ट। अब ये जैक है ना, अब बात प्रॉब्लम नहीं देगा ये, ठीक है। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपने भाई को इजाज़त दीजिए। जय हिंद।